चल रही है, तुरंत डॉक्टर के पास ले जाना होगा। तुम तो यूं ही घबरा जाती हो। अच्छा मेरी एग्जाम कब है? एग्जाम? हाँ, और हम दोनों का टीकाकरण कार्ड कहाँ है? बेटा ये सब माँ को पता होगा ना। पापा सब माँ को पता है, तो आप उनकी बात मानो ना। चलो अस्पताल चलते हैं। इसे निमोनिया हुआ है, सही समय पर इसे लगाकर आपने बड़ी परेशानी होने से बचा लिया। अगर खांसी और जुकाम के साथ ही सांस या पसीने चलने लगे तो ये निमोनिया के लक्षण है। ऐसे में घरेलू इलाज नहीं, तुरंत अपने नजदीकी स्वास्थ्य केंद्र जाए। सांस निमोनिया नहीं तो बचपन से ही